अल्लाह तो है महबूब हमने आपको तमाम ज़हानों के लिए रहमत बनाकर भेजा बेशक सराफा बेशक रहमत बेशक बेश की मोहब्बत सीरत नबी के सामने के अंदर भरी हमने हज़ूर के नक्श कदम पर चलते हुए रहमत बन के जिंदगी गुजारनी है रहमत नहीं बनना हजूर बच्चों के लिए भी रहमत थे अपनों के लिए भी बेगानों के लिए रिश्तेदारों के लिए भी मुहाजेदारों के लिए, के लिए ला, ला। जानवरों के लिए भी परिंदों के लिए हर किसी पर हजूर की रहमत बनती तो हजूर की उम्मत जो है मोहम्मद रसूल पढ़ने वाले मुसलमान इनको इस बात पर गौर करना है कि नबी करीम दुनिया में तशरीफ आए और तिरसठ साल इस दुनिया में गुजार कर गए तो वो क्या कर कर गए क्या बता कर गए इस, इस बात को समझना है इतनी मोटी दो किलो की किताब दे गए कुरान मजीद हम सब के घरों में मौजूद हैं सुबह हजूर की हज़ारों अदीसे मुबारक किताबों के अंदर बुखारी शरीफ देखने इको कम करना बुखारी शरीफ मुस्लिम शरीफ दिन मजीद इबन माजा सुन नसाई सुन अब दाऊद मिशक् शरीफी अदी तो से मुबारक हजूर की हज़ारों बातों से भरी हुई है आपके इर शादा से मगर बात ये है कि ये अगर, इस पर अगर इस पर हम अमल नहीं करेंगे तो बस ये बातें ही हैं ये अल्लाह की बातें हैं वो नबी की बातें ये सिर्फ हमें तालीम देकर कर गए हैं हजूर ने एक लेसन दिया है लर्निंग दी है हजूर ने हमें

अना खातम नबी के ला नबी बाली मैं आखिरी नबी हूँ मेरे बाद अब कोई नबी नहीं आना क्या मत कर अब विलायत का सिलसिला शुरू हो रहा है हम बिया नहीं आएंगे और या आते रहे मशार। नबूबत खत्म हो गई बाबे नबूबत खत्म बाबे विलायत खुल रहा है मन कुल तो मौला अली मौला सवा लाख साहबा का मजमा है हजतुलविदा के मौके पर हजूर ने रबील खुम के मुकाम पर हजरत मौलाजा शेर खुदा को ऊपर को लबाया स्टेज के ऊपर रात का बाबू पकड़ा फरमाया सब साहबा और साहबिया के सामने सुन लो मन कुम मौला फाजा अली मौला जिस जिस का मैं मौला उस उसका अली अली जिस जिस का नबी मौला उस उसका वली मौला यानी नबूबत का एक काम हो रहा है

था तो इस्लाम आया था अरब के अंदर मक्के मदीने में तो यहाँ इस्लाम कैसे तारीख हमें बताती है तारीख है हिंदुस्तान यहाँ की हिस्ट्री कि यहाँ इस्लाम और कराम बुजुर्गान दीन की मेहनतों से सूफिया कराम की मेहनतों से मशक्कतों से काविजों से मोहब्बतों से पैदा और ये सारा सारास्तान इस्लाम का गहवारा का ईमान की रोशनियां फैलनी और फिर अल्लाह ने हमें अदब सिखाया माँ बाप का अदब कुरान का अदब, मजारात का अदब दीन मोहम्मदी जो है ये सारा अदब के घूमता है इस्लाम में से अदब को निकाल दो तो पीछे बचता ही कुछ नहीं है। हमें दीन अदब सिखाता है अदब कलाम कैसे करनी है अदाब तुआम खाना पीना कैसे अदाब नद अदा अदाब यानी अदल कैसे करना है, है? रसूल सारा कुछ सिर्फ कर नहीं गए बल्कि प्रैक्टिकली करके दिखा कर गए हजूर की जिंदगी आपके दुश्मन जो भी आपको और के तेरे किरदार पर दुश्मन भी उंगली कर नहीं सकता तेरी गुफ्तार तो कुरान ही कुरान है सर। हजूर का बोलना कुरान हजूर ने फरमाया कि ये बात मैं कह रहा हूँ वो हदीस बन गई हजूर ने फरमाया ये बात अल्लाह कह रहा है इसको कुरान के खाते में ले लो पाक पाप सूरतों को रब पाक मुनजाए सूरतों तो ना खुदा दा मुंह ना खुदा दे लब माशाल्लाह माशाल्लाह जी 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 लब पाक मुनजाए सूरतों तो ना खुदा दा मुंह ना खुदा दे लब सारा कुरान पढ़ के किते खुदा दे दिखा दे लब वाह वाह वही भेज के पाक रसूल उते आंखे मेरे हबीब हिला दे लब रात उदो दीवान्या हजूर का बोलना यही अल्लाह का बोलना है हैं हैं अल्लाह का मुँह अल्ला ही नहीं अल्लाह का जिसम ही नहीं लाजूद है तो अल्लाह ने अपनी बात पहुँचानी थी तो जुबान मुस्तफ़ा को हजूर ने तो बात कहनी थी तो वही जुबान मुस्तफ़ा हमारे मुँह से कोई बाहर हमारे मुँह से कोई चीज निकलती है ना तो हम कहते हैं उल्टी मुँह से चीज बाहर आ जाए तो क्या कहते हैं उल्टी आ गई हजूर की मुबारक से आपके मुँह से जो निकले वो सीधी राम मुस्तकीम सिस्तकी हजूर ने चलते फिरते उठते बैठते प्रैक्टिकली करके दिखाया चालीस साल अरब के माशरे में रहे चालीस साल के बाद ऐलान ने नूबत किया सवाल ये पैदा होता है कि चालीस साल पहले हजूर क्या करते रहे वो चालीस साल हजूर का किरदार है करेक्टर है वो सबके सामने थे हजूर उनके सामने पैदा हुए पले बड़े लड़कपन जवानी ये सारा कुछ ऐले मक्का ने देखा था जब हजूर ने एलान नफूवत किया तो वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि जिस बंदे ने सारी ज़िंदगी झूठ नहीं बोला उसकी ये बात भी झूठ नहीं हो सकती तो फिर ईमान लाए हजूर की तालीमत को सुना जहाज का माशरा था उस जहलान माशरे के अंदर बात को फैलाना ये बहुत बड़ा काम था जान के दुश्मन बन गए बेटियों की इज्जत नहीं थी किसी के बच्चे पैदा होते थे जिंदा दफन कर देते थे कत्ल कर देते थे औरत को कोई मुकाम नहीं था लफाओं की समझा जाता था गुलामों को बराबर बैठने की इजाज़त नहीं थी फिर इस तरह की बुराइयां थी दुश्मनियां थी लड़ाइया वो पुश्तों चलती थी कई कई नस्लों तक इंतकाम चलता था तो ने अध सारी खराफा को खत्म किया और सिर्फ जबानी नहीं आपने फरमाया कि ये तुम्हारे ऊपर हराम है एक मुसलमान का खून दूसरे पर हराम है और सबसे पहले प्रैक्टिकली करके दिखाया कि मैं अपने चचा हजरत अब्बास का खून माफ़ करता खुद पहले अमल किया तो फिर आहिस्ता आस्ता उनके अंदर वो सारी चीजें दूर हटती गई मसला ये है कि आज चौदह सौ साल गुजरने के बाद हमारे अंदर वो सारा कुछ मौजूद है जिससे रसूल मना फरमा कर गए जो चीज़ें हराम हो गई हर वो काम मुसलमान कर रहे हैं जिससे अल्लाह रसूल नाराज़ हो अल्लाह रसूल को तकलीफ़ पहुँचे एहसास नहीं इखलाक नहीं पैसा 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 दीन ईमान खुदा रसूल सब कुछ बन गया है पैसा कोई माने न माने है ही ऐसा हमारे अंदर हिस्सो हवस ने जगह ले ली और कुरान पाक में एक शादा ही है अल्लाह को मुतकासु तुम्हें कसरत ख्वाहिशात ने कसरत मालौलत ने तबाह कर डाल हलाक कर दिया हती जुर्तमका यहाँ तक कि तुम कबरों में चले गए तुम्हारे जनाल पढ़ दिए गए मगर तुम्हें समझ नहीं आती एहसास ही नहीं होता तो ये मरने से पहले पहले समझना है इस बात को कि हमने क्या करना है कुछ करना है जो बस मरना है खा लिया पी लिया सो लिया पैसे जमा कर लिए और उसके बाद माल दौलत छोड़कर मर गए पीछे लड़ाइयाँ झगड़े फसाद मार कुटाइयाँ ये कहानी है हजरत इंसान की हजरत आदम से लेकर आज तक यही कुछ होता चला आ रहा है इंसान सारी को सारी जिंदगी कोशिश करता रहता है जमा करता रहो जमा करता रहो उसके बाद जब मर जाता है तो पीछे प्रसार लड़ाइयाँ झगड़े हिस्से तेरी मेरी ये काम शुरू हो जाता है तो इसकी ये नेवर एंडिंग स्टोरी है ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है अगर हम दीन की तरफ आए कुरान की तरफ आए रूहानियत की तरफ आए तो ये सुकून का रास्ता है इतमान का रास्ता है ये सीधा जन्नत की तरफ जा रहा है रास्ता है। और फिर इशाद अला है अलाम जिक्रकमा इनकलू के दिलों का इतमिन अल्लाह की याद में है अल्लाह के ज़िक्र में है अल्लाह के फ़िक्र में है तो फजर असर सवर निशा ये हजूर की अदाओं का नाम है हजूर की अदाओं से अगर मोहब्बत नहीं है तो फिर आज की मकम्मल नहीं है आशिक की सबसे बड़ी ये निशानी होती है कि वो महबूब की अदाओं से भी मोहब्बत करे हजूर मस्जिद में जाते थे पीछे साहबा का नाम भी जाते थे क्योंकि वो सच्चे आशिक थे हजूर फजर पढ़ाते थे वो पीछे फजर पढ़ते थे हजूर ज़ोर पढ़ाते थे वो ज़ोर के टाइम हासिल हो जाते थे हैया की सदाएं जब बुलंद होती थी सारे मस्जिद की तरफ भागते थे आज मुसलमानों को असर ही नहीं हो ही जा रही हैं मस्जिदों के अंदर वीरानियाँ हैं सफ़े खाली हैं हमारे सरों पर टोपी दस्तार ये हमारी इस्लामी रवायत होती थी अब इसको अब समझा जाता हम अपने बच्चों को अंग्रेज बनाना चाहते हैं अंग्रेजी सिखाना चाहते हैं अरबी नहीं इस्लामियात नहीं कुरान नहीं हदीस नहीं हम कहते हैं बच्चा हमारा इंग्लिश के चंद अल्फाज सीख जाए और उस पर फिक्र करते हैं वलामा इकबाल फरमाते हैं अपनी मिलत पर क्या अकवाम मगरब से न कर आज है तरकीब में कौम रसूल हाज हमें किसी से कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है हमारा अपना कल्चर है हमारी तहजीब है हमारे पास चौदह सौ साल की हिस्ट्री मौजूद हमारी रवायात है हमारा माजी बड़ा कामनाक तो हमारे पास सब कुछ मौजूद है नकली करनी है तो अंग्रेज़ों की क्यों हजूर नबी पाल सल्म करें हजूर के नक्श्य कदम पे चले नींद भी बनेगा दुनिया भी आगरत भी समझ जाएगी तो बस अपने अंदर को साफ करना ये और ये अल्लाह का पैगाम है, है दिल ली सफाई दीदार चाहिए तू जहानतों की ला न तेरू याद चाह नी कर सो मर्दर दी बंदे में अल्लाह फरमाते हैं तुम्हारे अंदर हूँ तुम मुझे बाहर ढूंढते फिर रहे हो को तुमसे हो मैं तो तुम्हारे अंदर हूँ तुम मुझे देखते क्यों नहीं पन्ह मौक्रबाजल करीब मैं तुम्हारी शहर से ज़्यादा करीब हूँ इतना करीब इतना करीब करीब भी नहीं बल्कि अरब है की अगर उससे दोस्ती तो करें अल्लाह फरमाता तुम मेरी तरफ एक कदम आओ मैं तुम्हारी तरफ दस कदम आऊँ तुम मेरी तरफ चल कर आओ मैं तुम्हारी तरफ दौड़ कर आऊंगा लेकिन तो पहला कदम हमने उठाना तो दो तरीके हैं जिंदगी गुजारने के एक आम एक ख़ास आमों का तरीक़ा क्या है पैदा हो गए बड़े हो गए शादी हो गई बच्चे हो गए बूढ़े हो गए बीमार हो गए पौत हो गए ये आम तरीका है का तरीक़ा ये नहीं वो पैदा होने के बाद पूरी जिंदगी बार मकसद होकर गुजारते थे हजरत अब्दुल कादर, जीलानी, गौसिया महबूब सुबहानी खुतब लम्बानी उनके पास भी यही सुबह आम थी यही एक जिसम था दो हाथ दो पाँव तो आंखें एक दुमाग यही बाबा फरीदगंज शकर के पास था यही आपके पास है हज़ा मैनोद्दिन चिश्तिय मेरी सो देती है निज़ामुद्दीन और इलाही और गंज बे बाबिन जिक्रिया मुख्तान शहबाज सुल्तान बाबू जुनेदी बाई अजीत बशरे हाफ़ि इतनी हस्तियाँ हैं नाम लेते रहे तो रात पड़ नाम ही खत्म होते उन्होंने जिंदगी कैसे गुजारी नफ्स और शैतान से उन्होंने बात कह दिया अपने नफ्स पर गलबा पा लिया ये जो हमारा नफ्स है ना पहले गुलाम शरीर फलीत पलीत जपीता फलीतना हस है ये हर वक़्त हमारे अंदर खिचड़ी पकती रहती है कभी रहमान गा लो कभी शैतान गा कभी शैतानी क्या लागे कभी, कभी, कभी रहमान या दिल किया नमाज पढ़ ली दिल किया ना पढ़ ली दिल किया एक पढ़ ली दिल किया चार पढ़ ली ऐसे नहीं पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल अपने आप को बदलने की कोशिश करें जो जिंदगी गुजर गई तो गुजर गई जो चंद रोजा रह गई है उसको गुजारें गुजारे तो सुल्तान बाबू फरमाते हैं चौदह तब दिले दे अंदर वांगन ताने जो कोई मेहनत दिलता हो रंगा दे तो अंदर की दुनिया ये सारा जहान जो आपको बाहर नजर आ रहा है जैसे ना किसी रोज शब में उलझ कर ना रह जाओ कि तेरे जमाओ मकान और भी है जमी और भी आसमां और भी है सितारों से आगे जहां और भी हैं तू शाहीन परवाज़ है काम तेरा तेरे सामने आसमां और भी है हम कहते हैं मैं अमीर बन जाऊंगा मेरे पास प्लाट आ जाए दुकान ले लो ये ले लो वो ले लो मकान बना लो कोठी बना लो कार खरीद लो गाड़ी ले लो

तो फिर दो जहानों की बादशाह वजह क्या है कि वो उनकी बारिश उनकी दोस्ती दो जहानों के बादशाह के साथ वो नफ्स को ठुकरा देती है से निकल जाती है तो दुनिया उनकी दीवानी हो जाती है उनकी गुलाम हो जाती है ये जो सहाबा के नाम थे ये गरीब गुरबा लोग थे तो नहीं किसी सहाफ़ी के पास कोई डिप्लोमा था कोई डिग्री थी तो किसी कॉलेज में गए थे किसी स्कूल यूनिवर्सिटी में नहीं गए अपने मुर्शद पा के पास बैठे रहते थे, थे सारे जहाँ के उनको हुआ बन गए उसी में से हजूर ने गवर्नर बनाए हजूर ने डी सी बनाए एस पी बनाए एस एच ओ बनाए, बनाए अदालती निज़ाम ने कमांडर बनाए और खुद रसूल उस इस्लामिक स्टेट के प्रेसिडेंट थे तो हजूर सारा कुछ करके दिखा कर गए हैं हमारा जो ये सोशल स्ट्रक्चर है ना इस माशरे के अंदर इस सोसाइटी के अंदर ये रवाज नहीं है कि इंसान को कोई रूहानी तरबियत दी जाए कोई तालीम दी जाए कोई ऐसा इंस्टीट्यूट ही नहीं है ज़ाहिर दस्त माशरे के अंदर हम रह रहे हैं जहाँ क्या है कि तो रसूल पाक ने काबे को तो गुटों से आज़ाद करवाया था वो 360 सौ सा हमारे अंदर आज भी मौजूद है हसद भुगल इमना नफा, गरू तकबर चुगली रीपर बोहतान अंजाम तराशिया लड़ाइयाँ झगड़े गुस्सा तेरी मेरी जात पात कौम कबीले बरादरियाँ ये इतने बुत हमारे अंदर भरे हुए हैं इन बुतों को तोड़ना ये बहादुरों का काम है तो आप कोशिश करें बहादुर बनने की एक एक को निकाल के बाद फेंकते जाए साल में सारे टूट जाए तो जब ये खत्म हो जाएगा तो फिर क्या होगा जहाँ सफाई वहाँ खुदाई अंदर की कर लो सफाई तो जाहिर हो जाएगी खुदाई फिर उसको हम आम बंदा नहीं कहते मजहरे नूरे खुदा कहते हैं जोकुल्बिया कहते हैं महबूब इलाही कहते हैं कुतब रब्बानी कहते हैं वजह क्या है वजह एक बंदा ही तो है

जो अल्लाह चाहता था मैं तो अरसा दराज तक कर क्या करता रहा वो सब कुछ करता रहा है जो अल्लाह चाहता था जो अल्लाह के हुक्म अहकाम पे मैं उस पर अमल करता था, तो अरसा दराज तक मैं वो करता रहा जो अल्लाह चाहता था और अब अल्लाह वो करता है जो फरीद चाहता है। था खुदा बंदे से खुद पूछे तेरी बता तेरी रजा क्या है कहता मेरी रजा हासिल कर है, मैं तेरी रजा हासिल करना चाहता मुझे राजी कर लिया मैं राजी करेगा ते और ढंग तेरे में जाऊंगा फैल मैं दूंगा मुरादें मैं पूरी करूंगा तो ये जो है ना साइंस इसको समझने के लिए हजरत बाबा फरीद गंजेश अगर गए थे दिल्ली आलम फाजा तो वो बन गए थे मुल्तान में फर्फ नाव फलस सारा कुछ पढ़ लिया था मुर्शिदों की सबतों में क्यों जाते थे या ये और या कराम? वहाँ जाकर फिर सोबतों में रहते थे खिदमत में रहते थे फिर वहाँ से उनको मकामा मिलते थे, थे जिसे हम कहते हैं हौस कु सूफी मजदूर कलंकर ये जो रुकने हैं दुनियादारों के समझ में आने वाले नहीं क्यों कि छोटी छोटी अकलें हैं ये बातें हैं बहुत बड़ी हाई लेवल की तो उसके लिए स्टेप बाय स्टेप तरबियत लेनी पड़ेगी इसकी गाइडलाइन लेनी पड़ेगी रहनुमाई लेनी पड़ेगी अगर किसी का दिल चाहता है कि मैं अल्लाह के रास्ते पर चलूँ तो जब भी वो इस रास्ते पर चलने की कोशिश करेगा तो अल्लाह का जो रहमत का दरवाज़ा है ये हमेशा खुला रहता है। ये कभी बंद नहीं होता जिसके दिल में जब भी आ जाए वो इस तरफ आए तो वो रास्ते दरवाजे को खोला पाएगा लाल अकलमंदा इशारा काफी अकलमंदों को इशारा काफी होता है बातें मैंने आपके कोश गुजार की आपने इस पे गौर फिक्र करना है दरबार आलिया चिश्तिया निजामिया मलंगिया अल्हम्दुलिल्लाह वो इल्मी खाम है पर सगीर में जहाँ काम जारी है ये रवायती पीरी मुरीदी वाला सिलसिला हरगिज नहीं है ये कुरान हदीस का पैगाम सोशल मीडिया पर यूट्यूब पर फेसबुक पर आप अनमिया उड़ा सर्च करें आपको बहुत कुछ मिलेगा रहनुमाई मिलेगी इस तरह लिटरेचर का काम नशे का काम भी जारी है गुज्तर बत्तीस सालों से